हेलो करण, आई एम सॉरी, एम आई ऑडिबल प्रॉपरली? यस मैम। ओके, तो यस ओके, मैम। आई वांट टू नो व्हाट वाज डन इन द लास्ट सेशन बाय नीलम मैडम. कैन यू टेल मी प्लीज? ट्यूटोरियल ट्यूटोरियल 2.2 એમાં 2.2. ઓકે, હા, એમાં કેટલાક સમ્સ થયા છે? શું શું ક્વેશ્ચન શું હતા? પોર્ટ્સ ક્વેશ્ચન કરાવ્યા તો આઈ ડોન્ટ હેવ ધોઝ ક્વેશ્ચન્સ, બટ કેન યુ રીડ ધી ક્વેશ્ચન્સ? વોટ વોઝ ધી ક્વેશ્ચન? વોટ વોઝ ધી ફાઇન્ડ ધ ક્વેશ્ચન? Find the area of the rectangle if its perimeter is 48 centimeter and its breadth is 6 હા, મીન્સ centimeter. કે એના એરિયા ફાઇન્ડ કરવાનું. બીજું સેકન્ડ માં શું ફાઇન્ડ કરવાનું હતું? હા, એટલે એવું જ છે. એટલે મેં બધામાં લાસ્ટ, એરિયા જ, રાઈટ? હા, ઓકે લેન્થ ઓકે ને બ્રેથ ને એવું બધું. ઓકે ઓકે. પછી સ્ક્વેર માં કોઈ વર્ડ પ્રોબ્લેમ્સ કરાવેલા છે મેડમે? લાઈક સપોઝ કોઈ કોર્ટયાર્ડ આપેલું છે, એની લેન્થ આવી છે, તો એનો એરિયા કેટલો, એનો અને લેવલિંગ કરવાનો કોર્સ આ ટાઈપનું, યા ટાઇલ્સ લગાવવાની છે, એ ટાઈપનું કોઈ ક્વેશ્ચન્સ કરાવેલા છે મેડમ? હા, ટાઇલ્સ વાળા કરાવેલા છે. લગભગ થિયરી માં કરા, ના ના ના, ઓલા 2.1 માં કરાવેલા છે. ઓકે ઓકે, ડન. ઓકે, તો આઈલ આઈલ ગિવ ધ કેસ ક્વેશ્ચન્સ અકોર્ડિંગ ટુ મી, બીકોઝ આઈ ડોન્ટ હેવ ધી ક્વેશ્ચન્સ which are done by Neelam madam. Okay, so we will see the questions. Like okay, 4.1 my Ferrari guitar. ફાઇન્ડ કરવાની હોય પરમ યસ મેમ. લેન્થ એન્ડ બ્રેડ ફાઇન્ડ કરવાની હોય, એરિયા પેરીમીટર ફાઇન્ડ કરવાનું. શું મેમ? છે અને લેન્થ એન્ડ બ્રેડ ફાઇન્ડ કરવાની હોય એવા ક્વેશ્ચન. મેમ, તમારો વોઇસ કટ થાય છે. Everyone is meeting and I will rejoin.
ओके नाउ मैं ऑडिबल प्रॉपरली? यस और नॉट? મેમ તમે બોલો છો ને એટલે આમ બીજો અવાજ એમ આવે છે આમ. ઓકે માય નેટવર્ક પ્રોબ્લેમ ઇટ આઈ ડોન્ટ નોટ ગેટિંગ ધ ફુલ કવરેજ હિયર. ठीक से आ रही है आवाज? ઓકે ચાલશે ચાલશે, અત્યારે ચલાવવું જ પડશે થોડી વાર માટે. ઓકે તો વી વિલ સી ધી ક્વેશ્ચન્સ. ધીસ આર માય ક્વેશ્ચન્સ ઓફ રેક્ટેંગલ ફ્રોમ ક્વેશ્ચન 6 ટુ ક્વેશ્ચન 9. ઓકે ક્વેશ્ચન 6 7 8 ટાઈપ ના તમારા થઈ ગયા છે, રાઈટ? યસ. ઓકે નાઉ તમારો ક્વેશ્ચન નંબર જે આવતો હોય તે કયો ક્વેશ્ચન નંબર આવે છે? ફોર્થ હતો લાસ્ટ. ફોર, સો ક્વેશ્ચન નંબર 5. એન્ડ ટ્રાય ધી ક્વેશ્ચન નંબર 5 ઇન ધી ટ્યુટોરિયલ 2.2. Do as directed. Write down everyone. Question number 5. Do as directed. Let's write down. Question number 1. It says. Write down the question. A ground floor which is 50 meter long and 40 meter wide is to be covered by square tiles. The side of a tile is 2 meter. Ek side bhi hai aur bola hai ki square tile hai. Square tile ki har ek length same hoti hai, charo ki charo length, right? एक लेंथ दी है हमें इसकी. फाइंड द नंबर ऑफ टाइल्स रिक्वायर्ड टू कवर द फ्लोर. मैम આજે સ્ક્વેર વાળા તો છે ને એ 2.1 માં હતા ને અત્યાર પછી કાક 2.2 માં રેક્ટેંગલ ના સ્ટાર્ટ કરી રહ્યા હતા. હા, આર યુ રેક્ટેંગલ છે ફ્લોર. સોરી સોરી. ફાઇન્ડ ધ નંબર ઓફ ટાઇલ્સ રિક્વાયર્ડ ટુ કવર ધ ફ્લોર. If the cost of tiling is at the rate of 20 rupees per meter square, then find the total cost. Now, how to solve this? We need to find the number of tiles required to cover the floor. Agar floor, okay, floor is of rectangular shape, right? It's 50 meter long and 40 meter wide. Now, we need to cover this with square tiles. Now, the length of square tile is 2 meter and we need to cover this whole floor with
टाइल्स ओके, ये पूरे के पूरे फ्लोर को कवर करना है टाइल्स से, तो कैसे इसमें कितनी टाइल्स रिक्वायर्ड होगी वो कैसे आप जान सकते हो? कैसे Anyone? Can you reply? पहला एरिया फाइंड करवाना है। कौन सा एरिया? रेक्टेंगल का। रेक्टेंगल में, ओके। तो लेट्स राइट, लेट्स फाइंड आउट द एरिया ऑफ दिस रेक्टेंगल। व्हाई सो? व्हाई वी विल फाइंड द एरिया ऑफ अ रेक्टेंगल? Length into breadth. नहीं, why we are finding the area of the this floor? Why? पूरी प्रोसेस समझाओगे कि नंबर ऑफ टाइल्स फाइंड करनी है तो क्या क्या करना होगा? कोई मुझे समझाएगा कि पूरी प्रोसेस क्या रहेगी? हाउ टू गेट दिस नंबर? एनीवन और डोंट हम एक बार ट्राई कर ही ले। ट्राई करवा नहीं, समझेला छो तो ट्राई करो, समझेला नथी तो पछी ट्राई करवानो कोई मीनिंग नथी। ओके लिव इट, लेट्स सी व्हाई वी विल फाइंड द एरिया फॉर बोथ दिस फ्लोर एज वेल एज दिस स्क्वायर टाइल। व्हाई सो? ओके, यहां पे हमें पूरा का पूरा ये एरिया टाइलिंग से कवर करना है, ठीक है? टाइलिंग करके कवर करना है टाइल से। अब देखते हैं कि यहाँ पे हम ये यहाँ पे टाइल्स लगा रहे हैं, ठीक है? ऐसा पूरा का पूरा एरिया जो है ना वो सब हम टाइल से कवर कर देंगे। मीन्स की ये जो रेक्टेंगल का एरिया है, रेक्टेंगल का फ्लोर का मीन्स की फ्लोर का एरिया जो है इक्वल्स टू जितनी मान लो कि हमें एक्स नंबर ऑफ टाइल्स हमने लगाई, तो एक्स नंबर ऑफ टाइल्स और उसका एरिया ये दोनों इक्वल हो जाएंगे, हाँ या ना? ये समझ में आ रहा है? पूरा का पूरा एरिया जो है उसको हमने कोई नंबर मान लो कि चलो 100 टाइल्स लगा दिया, 100 टाइल्स, तो 100 टाइल्स का एरिया और फ्लोर का एरिया दोनों इक्वल हो जाएंगे, ठीक है? ये 100 हमें पता नहीं, ये तो हमने एज्यूम किया है। समझ में आ रहा है या नहीं? 50 टाइल्स आवे, यस 50 टाइल्स आवे, पर मान ही लिए चलो। मींस की जिनको समझ में नहीं आ रहा है उनके लिए मैं समझा रही, तो हमने मींस की हमें नहीं पता है कि कितनी टाइल्स लगेगी। मींस की हम एज्यूम कर रहे हैं कि x नंबर ऑफ टाइल्स लगाई हमने, तो वो x नंबर ऑफ टाइल्स के का एरिया टोटल मिला के और फ्लोर का एरिया दोनों इक्वल हो जाएंगे। अब हम इसको लिखते हैं x इंटू वन टाइल और इसका एरिया, राइट? इसका एरिया तो ये x क्या है? नंबर ऑफ टाइल्स। तो x मीन्स की नंबर ऑफ टाइल्स इक्वल्स टू हम ये क्वांटिटी यहाँ पे लेके जाते हैं, तो क्या होगा? फ्लोर एरिया अपॉन टाइल एरिया, एक टाइल का एरिया, ये क्या है? नंबर ऑफ टाइल्स रिक्वायर्ड टू कवर दी फ्लोर। तो ये फॉर्मूला लगेगी यहाँ पे, आया? इसीलिए हम दोनों के एरिया फाइंड करेंगे। आई वॉज आस्किंग दिस क्वेश्चन दैट वाई वी आर फाइंडिंग द एरिया ऑफ दिस बोथ फ्लोर एंड टाइल, तो आई वॉन्टेड दिस आंसर फ्रॉम यू गाइज। अगर समझा होता आपने तो फिर ये आंसर मुझे मिल जाता आपके आपके साइड से। ओके कोई बात नहीं, हम यहाँ पे फाइंड करते हैं एरिया ऑफ फ्लोर, एरिया ऑफ रेक्टेंगुलर फ्लोर। ओके, वो हमें पता ही है कि वो रेक्टेंगुलर है, क्यों? क्योंकि लेंथ और ब्रेथ दी है और दोनों अलग अलग नंबर से, इसलिए ऑब्वियसली ये रेक्टेंगुलर शेप में है। तो उसका एरिया होता है एल इंटू बी। नाउ एल इज 50, बी इज 40, ये भी मीटर, ये भी मीटर, तो मल्टीप्लीकेशन हम कर सकते हैं। तो ये क्या होगा? 2000 मीटर स्क्वायर, ये यूनिट लिखना जरूरी है। ये मैंने सिर्फ एक्सप्लेन करने के लिए समझाया था, ये निकाल देते सब कुछ।
And now area of a tile. वो क्या स्क्वायर है तो उसका उसकी फॉर्मूला होगी एल स्क्वायर मीन्स की टू स्क्वायर दैट मीन्स की फोर और क्या होगा यूनिट मीटर स्क्वायर बिकॉज दिस नंबर इज गिवन इन मीटर. ओके तो नाउ देयरफॉर नंबर ऑफ टाइल्स रिक्वायर्ड टू कवर द फ्लोर इक्वल्स टू एरिया ऑफ फ्लोर अपॉन एरिया ऑफ अ टाइल 500 टाइल्स. ओके 500 तो ये होगा 500 टाइल्स तो इतनी टाइल्स लगेगी वो ये फ्लोर को कवर करने के लिए. ओके ₹10,000 सही है. नाउ वी वांट टू फाइंड द टोटल कॉस्ट ऑफ टाइलिंग not of for tiling hota hai ye for tiling hota hai of. Okay now cost hum find karte ki 1 meter square hame per meter square bola hai means ki ye jo number diya hai wo 1 meter square ke liye hai to 1 meter square ko tiling karne ka kharch hai ₹20 to इतने मीटर स्क्वायर टोटल एरिया जो है इतने मीटर स्क्वायर को टाइलिंग करने का खर्च क्या होगा तो 20 × 2000 नॉट 10,000 रन. ओके अपॉन वन 20 × 2000 अपॉन वन क्या होगा ये 40,000 रुपीज. आपने ये कंसिडर किया पर टाइल नहीं बोला है पर मीटर स्क्वायर बोला है. ओके मैं टाइल्स नु कर लेतो हां चार पर टाइल की तो है कि एक टाइल ने लगावानो खर्च आटलो हो कि यार आपने टाइल्स कंसीडर करिए पर मीटर स्क्वायर बोलू छे એટલે આ આપણે કન્સિડર કરવાનું છે. मान लो कि इतना एरिया है वो 1 मीटर स्क्वायर है तो इतने को टाइलिंग करने का खर्च अगर 20 है तो पूरे के पूरे एरिया को कवर करने का खर्च कितना तो हमें एरिया कंसीडर करना है राइट. Now next, next question write down. Hundred bricks of length 24 centimeter and breadth 15 centimeter are used to tile a path of a garden. कि इतने बाय इतने की bricks है वो garden पे लगाई है garden के path पे और कितनी लगी हमें तो 100 bricks लगी. कितने number of bricks लगी तो what is the area of path. Time is 360 meter.
I don't know the exact answer. Let me check because मैंने कोई बुक में लिखा है. आई डोंट आई फॉरगॉट कि मैंने कहाँ का आंसर सीखा है. ओके लेट्स सी कि क्या होगा. या सी ये आगे का जो भी है यहाँ पे ये क्वेश्चन उसी टाइप का है. जस्ट यहाँ पे हमें ये फाइंड करना है. ये दोनों दिए है राइट ऐसा बोला है. तो नंबर ऑफ हम डायरेक्टली लिखते हैं नंबर ऑफ ब्रिक्स इक्वल्स टू एरिया ऑफ पार्क अपॉन एरिया ऑफ अ ब्रिक. ओके नाउ नंबर ऑफ ब्रिक्स वी आर गिवन दैट नंबर इज 100. वी नीड टू फाइंड दिस एरिया ऑफ द पार्क and we know the area of bricks is L by B because it's a rectangular shape. So area of the path equals to 100 into L into B. Now L is given 24, B is given 15. Both are in centimeters. Remember this. So ye number kya mil raha hai aapko? 24 into 15. 36,000. Okay. Okay. ये 360 मिलता है और ये 00 इसलिए. तो 36,000 सेंटीमीटर स्क्वायर. सेंटीमीटर स्क्वायर. तो इतना एरिया है उसका. आपको मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना है तो आप कर सकते हो बट कोई जरूरत है नहीं क्योंकि आपको यहाँ पे ऐसा बोला नहीं है कि जो पाथ है वो मीटर स्क्वायर में एरिया फाइंड करो. ऐसा कुछ नहीं होता है. थर्ड एग्जांपल इसको छोड़ देते हैं बिकॉज ये सेम टाइप का है. ओके दिस वन थर्ड क्वेश्चन. राइट डाउन द क्वेश्चन. Robert wants to paint the front wall of his house. The wall is 5 meter long and 2.5 meter broad. If the cost of painting is 20 rupees per square meter, means the meter square, then find the cost of painting the wall. We need to find the cost. Also find the total time in hours and minutes. If it takes 7 minutes पर स्क्वायर मीटर में सिर्फ 7 मिनट्स पर मीटर स्क्वायर.
ओके डन एवरीवन, क्वेश्चन लिखना। यस तो लेट्स सी, अब उसकी कॉस्ट फाइंड करनी है उसको पेंट करने की, तो हम क्या कर सकते हैं? यहाँ पे पर मीटर स्क्वायर बोला है, 1 मीटर स्क्वायर मीनिंग कि 1 मीटर स्क्वायर एरिया, वॉल का एरिया है, उसको पेंट करने का कॉस्ट है, उसकी उसकी कॉस्ट है 20 रुपीज। तो पूरा का पूरा एरिया एरिया जो है उसको पेंट करने की कॉस्ट में फाइंड करनी है। दैट मीन्स कि वी नीड टू फाइंड दी एरिया ऑफ दैट वॉल फर्स्ट, राइट? तो लेट्स फाइंड द एरिया ऑफ अ बॉल, इट्स रेक्टेंगुलर शेप, सो द फॉर्मूला फॉर इट इज एल इंटू बी। नेवर स्किप दिस फॉर्मूला, ओके, रिमेंबर दिस। नाउ इट्स गिवन 5 × 2.5। आपको ये भी मार्क करना है, ये मीटर मीटर ही सेम ही क्वांटिटी दी है ना यहाँ पे, यूनिट वो भी आपको चेक करना है। तो 5 × 2.5 क्या होता है? 12.5 12.5। ओके नाउ 1 मीटर स्क्वायर, ओके ये मीटर स्क्वायर होगा, 1 मीटर स्क्वायर जो है एरिया, 1 मीटर स्क्वायर एरिया है उसको पेंट करने की कॉस्ट है 20 रुपीज। तो इतने एरिया में से 12.5 मीटर स्क्वायर को पेंट करने का कॉस्ट क्या होगा? तो क्रॉस प्रोडक्ट, राइट? ये 20 × 12.5, ये क्रॉस प्रोडक्ट करना पड़ रहा है अच्छे से, क्योंकि स्कूल में आपने बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस सॉल्व किए होंगे, राइट? तो नाउ 12.5 × 20, दैट इज 250 रुपीज। तो रुपीस कैसे आया, यूनिट आप मुझे समझा सकते हो? सो यहाँ पे रुपीस क्यों आया, कैसे आया, ये यूनिट आप समझा सकते हो ये मुझे? 1 मीटर स्क्वायर नो 20 RS है ना, ओके 8.5 नो सी, 200 इन रुपीज, ये मीटर स्क्वायर और ये भी मीटर स्क्वायर, ये कैंसिल आउट होके बचता है रुपीज, लाइक दिस। ये मीटर स्क्वायर क्यों आ रहा है? तो ये मीटर है, ये भी मीटर है, मीटर इनटू मीटर, ये मीटर स्क्वायर, लाइक दिस। ओके नाउ ऑल्सो वी नीड टू फाइंड द टोटल टाइम। इफ 1 मीटर स्क्वायर पेंटिंग इज रिक्वायर्ड ऑफ 7 मिनट्स, देन हाउ मच टाइम इज रिक्वायर्ड टू कवर दिस एरिया, राइट? तो नाउ 1 मीटर स्क्वायर को पेंट करने का टाइम है 7 मिनट्स। तो 12.5 मीटर स्क्वायर एरिया को पेंट करने का टाइम कितना होगा? तो 7 × 12.5 अपॉन, 87%। यस, 87.5 मिनट्स, राइट? बट यू आर आस्क्ड टू गेट दिस आंसर इन टू आवर्स एंड मिनट्स। हाउ टू फाइंड, हाउ टू गेट दिस नंबर इन आवर्स एंड मिनट्स? हाउ टू गेट दिस नंबर इन टू आवर्स एंड वन मिनट्स? आर एंड 27.5 मिनट। Yes, how to write this? We can write this as 60 minutes plus 27.5 minutes, right? इन दोनों का एडिशन करोगे तो 87.5 होगा। नाउ 60 मिनट्स इक्वल्स टू 1 आवर एंड 70.5 मिनट्स एज इट इज। दिस इज योर आंसर।
Okay, now next question. Question number four. Write down everyone. Okay, Malai hai yahan pe Malai. Malai, if you are there, then unmute yourself, please. Nothing, lecture. Nothing, okay. ओके, ये मुझे बताना था कि आपको अगर ऐसा बोला है स्क्वायर मीटर, तो इसका मीनिंग हुआ मीटर स्क्वायर. हम जनरली एरिया हमारा जो होता है, ठीक है, ये लाइक अगर हमारा घर है तो हम ये ऐसा बोलते हैं कि 1500 स्क्वायर फीट, 2000 स्क्वायर फीट, 1000 स्क्वायर फीट या 850 स्क्वायर फीट हम ऐसा बोलते हैं. मीन्स की फीट स्क्वायर, इसका मीनिंग ऐसा होता है. तो कहीं पे भी ये नंबर दिया है, ये वर्ड दिया है, तो इसको ऐसे कंसिडर करना है, ठीक है. जैसे मैंने यहाँ पे आगे लिखा था स्क्वायर मीटर, इसका मीनिंग की मीटर स्क्वायर. दोनों वर्ड्स सिमिलर है. Let's see the solution. Can you solve this by your own or not? Try to solve it.
मैम ओके यू आर गिवन सी दिस हाँ करें 7200 RS। 7200 आरएस यस सही है 4 राउंड में का 856 मीटर। वेरी गुड मीटर हाँ मीटर यस यस ये नंबर क्या नंबर 75 × 32 400 m² observe this is given in centimeter so we need to convert this into meter first now 1 m² को leveling करने का cost है 3 rupees ऐसा दिया है तो 2400 m² को leveling करने का खर्च क्या होगा 2400 × 3/1 that is 7200 rupees एंड नाउ ऐसा बोला है कि 4 राउंड्स लगा रहा है कोई बॉय ये कोर्टयार्ड को इसकी ये सपोज मान लो कि ये कोर्टयार्ड का शेप है वो बॉय यहाँ से स्टार्ट कर रहा है यहाँ पे जा रहा है फिर यहाँ पे और फिर यहाँ पे ऐसा ये एक चक्कर पूरा हुआ तो व्हाट इज दिस दिस इज अ पैरीमीटर राइट ये है पैरीमीटर ऑफ अ कोर्टयार्ड तो ऐसे 4 चक्कर लगा रहा है मीन्स की 4 टाइम्स पैरीमीटर जितना होगा उतना उसने डिस्टेंस कवर किया तो डिस्टेंस कवर्ड बाय बॉय बॉय इज इक्वल्स टू पैरीमीटर और 4 चक्कर लगा रहा है मीन्स की 4 × पैरीमीटर ऑफ कोर्टयार्ड ओके 4 × पेरीमीटर क्या होगा तो 2L+B राइट 2L+B L इज 75 B इज 3200 cm तो 32 m अगर ये चेक करो तो 856 आपको मिलेगा नेक्स्ट ये थोड़ा अलग सा होगा तो नाउ क्वेश्चन नंबर 5 राइट डाउन एवरीवन down a floor of the room is 8 meter long and 6 meter wide which is to be covered by square tiles if each tile is 0.8 meter long okay square tile hai theek hai और रूम जो है वो रेक्टेंगुलर है देन फाइंड द नंबर ऑफ टाइल्स रिक्वायर्ड टू कवर द फ्लोर जो आगे हमने किया सेम प्रोसेस है जस्ट यू कीप इन माइंड दिस फाइंड द कॉस्ट ऑफ टाइलिंग एट द रेट ऑफ 7 per tile जो करण ने गलती थी वो अब यहाँ पे अप्लाई होगी राइट कि एक टाइल लगाने का खर्च 7 रुपीज
तो टोटल जितनी टाइम लगानी है उतने को लगाने के लिए कितना कॉस्ट लगेगा, इसलिए मैंने ये स्पेशली कराया। वैसे सेम टाइप का ये, बस इतनी इतने वर्ड की वजह से मैंने ये रिपीट किया है क्वेश्चन। सेवेंटी फाइव टाइल यस फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज कॉस्ट नो नंबर ऑफ टाइल्स is 75 and the cost will be 525 rupees. Check your answers with this. बाकी के स्टूडेंट्स अवेलेबल है या नहीं? एवरीवन, समित, आर यू देयर? ब्रिजेन, ऐश्वर्या, आर यू देयर? हरिदा, यस मैम। मलय आया या नहीं? अभी भी वो एब्सेंट है। डेनियल, आर यू देयर? यस मैम। ओके, सो व्हाई आर यू गाइस सो साइलेंट? आई एम नॉट गेटिंग एनी रिस्पॉन्स फ्रॉम यू। Now next question. How many envelopes can be made out of a sheet of a paper? Is 100 centimeter by 70 meter, 75 meter. Supposing one envelope requires 20 centimeter by 5 centimeter piece of paper, तो आपको ऐसा बोला है कि एक एनवलप बनाने का के लिए हमें इतना पेपर लगेगा, कितना? तो 20 सेंटीमीटर बाय 5 सेंटीमीटर, इतना पेपर लगता है। और हमें पेपर शीट दी है जो 100 सेंटीमीटर बाय 5 मीटर है। ओके, तो उसमें से कितने एनवलप्स बनेंगे ऐसा बोला है। फाइंड कर सकते हो कितने एनवलप्स बनेंगे वो? कैन
कि आगे जो भी की है प्रोसेस वही करनी है यहाँ पे. इस बार मुझे करण से अलावा कोई और आंसर देगा, मुझे आंसर चाहिए. मैम आ एनवेलप्स એટલે શું થાય? કવર્સ, લાઈક કાર્ડ ના કવર્સ હોય છે. ઇન્વિટેશન કાર્ડ કે જે હોય તેના કવર્સ કઈ રીતે હોય ને એનવેલપ્સ કહેવાય. See this one is 5 centimeter, sorry 100 centimeter और ये 5 meter. तो आपको पहले इसको सेंटीमीटर में कॉन्वर्ट करना होगा, ठीक है? इसको मीटर में भी कॉन्वर्ट कर सकते हो, बट फिर आपको इन सब को भी मीटर में कॉन्वर्ट करना होगा. तो बेटर यू कॉन्वर्ट दिस इनटू सेंटीमीटर. सो दिस विल बी 500 सेंटीमीटर, राइट? नाउ एनवलप क्या कितने बना सकते हैं? तो नंबर ऑफ एनवलप्स इक्वल्स टू दोनों के एरिया. ओके, तो क्या मिल रहा है आपको आंसर? एनीवन एक्सेप्ट करण, ब्रिजेन, डिड यू गेट द आंसर और नॉट? ब्रिजेन, 2 मिनट में. ओके समित, डिड यू गेट? ऐश्वर्या, जैनिल, जस्ट अ मिनट. ओके 1 मिनट मैम. अमित, करण, डिड यू गेट द आंसर? मैम 5 मीटर माथी 50 एनवेलप बने एम कही सके? कम
તમારો વોઇસ આઉટ. યસ, એક મિનિટ એક મિનિટ. આપણી પાસે આખી પેપર શીટ છે, બરાબર, આટલી લાંબી, 100 cm by 500 cm. એક માટે આપણને જોઈએ છે 5 by 20 આટલું પીસ જોઈએ આપણને એક એન્વલપ બનાવવા માટે. તો આખામાંથી કેટલા એન્વલપ બને, આખામાંથી એવા કેટલા એન્વલપ બનશે? તો જે આગળ કરેલું છે તમે આ કઈ રીતે કરતા હતા એ રીતે જ સેમ બંનેના એરિયા ફાઇન્ડ કરો. લેટ્સ સોલ્વ ધીસ. Area of paper sheet. It's L into B, which is 100 centimeter and 500 meter. We'll convert this into meter, centimeter first, so this will be 500 centimeter. So it will be 50,000 centimeter square, the area of this paper. And now area of envelope, it's also rectangular shaped, 20 centimeter by 5 centimeter, it will be 100 centimeter square. 5000? Yes, no, 500. Sorry. Okay, now number of envelopes. Equals to area of paper sheet. Upon area of envelope. जो आगे हमने किया वही करना है आपको. समझ में आ रहा है या नहीं, या फिर से समझाऊं? Anyone, अगर कोई क्वेरी है तो मुझे बताओ. ये 500. तो ये पेपर शीट में से इतने बाय इतने के 500 एनवेलप्स बनेंगे, हम ऐसा बोल सकते हैं. गॉट इट? बाकी के स्टूडेंट्स समझ में आ रहा है या नहीं? मुझे इतना लग रहा है कि सिर्फ मुझे, हाँ ओके, मुझे सिर्फ ऐसा लग रहा है कि सिर्फ करना ही पड़ रहा है, बाकी सब क्या कर रहा है. पहले आप लोग ज्यादा रिस्पॉन्सिव थे, बट अब तो कोई रिस्पॉन्स देता ही नहीं है. Ma'am, Mike's garden is bigger by 6 meter square. Am I correct, ma'am?
Actually, your voice is very low right now, so. Okay. Low. Okay, let me this. Now is it clear? Loudness? Yes, ma'am. Yeah. Okay. Let me write the answers here. Mike's Garden. Is 150 meter square. Is of 150 meter square. And his friend's garden. Is how much bigger? It's of 144 meter square. Tally your answers with this, everyone. So obviously this is bigger by how much? So 150 minus 144, ye aapko calculation karni hai, by 6 meter square. How? 150 minus 144 meter square, right? So by 6 meter square. Not the solution, this is only the answer. Right here, this is only the answer. Now next question number aapka ye kaun sa tha 5 right question number yes 5 so now question number 6 everyone write down the question number 6 Find the area and perimeter of the following figures. And the figure is like this. This one is the first figure. Some measurements are given. Can you solve this? Okay, directly solve nahi kar sakte. Iske upar se hame thoda isme change karna hoga. 34. Yes. Yes. Very good. Sahi hai. ओके इसमें थोड़ा बहुत चेंज करना होगा कैसे तो हमें क्या करना होगा या आइदर यू डिवाइड दिस लाइक दिस और लाइक दिस और इसको नंबर हम दे देते हैं जी ओके सो नाउ टोटल एरिया विल बी
the area of ABCG plus area of GDEF. Now the area equals to total area equals to area of ABCG plus area of GDEF. इसका एरिया क्या होगा? स्क्वायर है तो 2 स्क्वायर होगा. और ये एरिया जो है वो रेक्टेंगुलर शेप में है, तो इसको कैसे लिखना है आपको? तो ये क्या होगी, ये टोटल लेंथ. तो ये क्या होगा, ये 5 सेंटीमीटर होगा. क्यों? क्योंकि 3 प्लस 2 दैट इज 5 सेंटीमीटर. ओके, तो 5/6, 4 प्लस 30, तो 34 सेंटीमीटर स्क्वायर. And now you find out the perimeter. Perimeter. क्या करना होगा perimeter के लिए? ये पूरी की पूरी जो आपको length दिख रही है, वो कितनी होगी? तो 2 + 6, that is 8 centimeter. ओके, सराउंडिंग लेना है तो ए एफ लेना है तो 8 प्लस ए बी प्लस बी सी प्लस सी डी प्लस डी ई एंड प्लस एफ ई. क्या होगा? 26 सेंटीमीटर, राइट? समझ में आया सबको या नहीं? यस यस ओके. Similarly, let's take the another figure. This one. We need to change, make some change, right, in this figure. If we cut this figure from here, semisquare. Yes. And this length will be 6 centimeter, right? Area will be 28 centimeter square and perimeter. Find karogi. Twenty-six.
तो यहाँ पे ट्यूटोरियल 2.2 खत्म होता है. नाउ ट्यूटोरियल 2.3. जो मेरा ट्यूटोरियल 2.3 ओके 2.2 होगा मेरा, आपका 2.3 होगा बिकॉज मैंने सिलेबस के अकॉर्डिंग ये ट्यूटोरियल्स बनाए हैं. एवरीवन राइट डाउन आपका ये मैडम पैरेललोग्राम नहीं कराएंगे, सिर्फ ट्राइंगल कराएंगे. ओके ये हो गया है किसी सबका, आपका क्लास, आपके क्लास में ये लेक्चर में ये हुआ है एरिया ऑफ ट्राइंगल, हाँ या ना एवरीवन? वन मिनट. ओके एरिया ऑफ अ ट्राइंगल हुआ है और एरिया की कितनी फॉर्मूला कराई है वो मुझे जानना है. ट्राइंगल नो लू करायो तू टाइप एरिया ट्राइंगल ने माउला स्केल एंड ट्राइंगल ने पछी इक्विलेटर नाइसोसेल्स ने ऑब ऑब्ट्यूस. ओके ओके इना एनी एनी एरिया एरिया ने फार्मूला सु लखावेली छे एरिया ने फार्मूला आवी छे पण हां એટલે ઓલી રાઈટ હોય તો હા 1 હાઈ હાઈ હા અને આ વાળી કરાવેલ છે p into p minus a square root p minus b p minus c હેરોન્સ છે ને. હા હા હેરોન્સ ફોર્મ્યુલા એ કરાવેલી છે. હા કરાવેલી છે. ઓકે ધેન રાઈટ આપકા 2.3 હોગા રાઈટ આપકા 2.3 ટ્યુટોરિયલ. Question 1 write down. Okay, first is B equals to 0.15 meter and H equals to 10 centimeter. See, कोई भी ट्राइंगल होगा, कोई भी टाइप का ट्राइंगल होगा, either it's regular or राइट एंगल ट्राइंगल, कोई भी टाइप का ये ट्राइंगल होगा. अगर आपको बेस और हाइट दिए है ना, ये बेस होता है राइट और ये हाइट होता है, ये यहाँ पे बेस और ये यहाँ पे हाइट, कोई भी टाइप का होगा तो उसकी एरिया की फॉर्मूला क्या होगी, एरिया इक्वल्स टू 1/2 इनटू बी एच. ओके जब ये दो दिए है तब तो यहाँ पे वही फॉर्मूला हमें अप्लाई करना है 75. ओके सॉल्यूशन, पहले तो ये बी जो दिख रहा है वो डेसिमल में है और सेंटीमीटर में दिया है तो उसको पहले सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दो. 0.15 इनटू 100 सेंटीमीटर, दिस विल बी 15 सेंटीमीटर. नाउ यू अप्लाई द फॉर्मूला फॉर एरिया व्हिच इज 1/2 बी इनटू एच. 1/2 इनटू बी इनटू एच, सेंटीमीटर बाद में लिखो तो भी चल जाएगा. ये 5 हो जाएगा और ये 75 सेंटीमीटर स्क्वायर.
सेकेंड 2.5 सेंटीमीटर एंड एच इज 30 मिलीमीटर. अब मीन्स की इजी है, सिर्फ मैं आंसर्स लिखूंगी यहाँ पे. मीटर एंड एच इज 0.02 किलोमीटर. थर्टी. ओके, या तो फिर आप इसका आंसर ऐसे लिखो 3750 मिलीमीटर स्क्वायर तो भी चल जाएगा. नो नो नो, 375 ओनली. यस, यहाँ पे क्या मिल रहा है आंसर? 30 क्या मीटर स्क्वायर. यस. Fourth. Ten thousand semisquare. 10,000 centimeter square or 1 meter square. Both are valid answers. मैम. हाँ बोलो. 100 मीटर स्क्वायर नो. 100 मीटर स्क्वायर कहीं दिखते हैं. 1 सेंटीमीटर એટલે કેટલા મીટર થાય? 1/100 અને હજી 1 મીટર કેમ કે સ્ક્વેર છે એટલે હજી બે ઝીરોસ કાઢવા પડે. Now next question. If you are done, बाकी है तो बताओ मुझे. Question 2.
find the height of a triangle if its area and base are given. And the first question is, area is 36 meter square and base is 9 meter. तो सेम फॉर्मूला ही अप्लाई करनी है. जो डेटा हमारे पास है उसके अकॉर्डिंग हम एरिया की फॉर्मूला लगाएंगे. ओके तो हाँ तो 8 meter कैसे, तो एरिया ऑफ अ ट्राइंगल इज 1/2 × BH, दिस इज 36 meter square. ओके मीटर स्क्वायर लेट मी राइट हियर. B is 9 meter and H we need to find. So now H will be 36 × 2 × 36 meter square upon 9 meter. This will be 4. So height is 8 meter. Ye 8 meter cancel out ho jayega. So 8 meter. Second question. Ten. Good. Guys, are you solving this all questions in rough book or fair book? What my students do, they just calculate fastly and they write in the rough book, and then they say me, ma'am, we need some time to solve this in the fair book. તો લાઈક આજે સપોઝ મારો ટ્યુટોરિયલ પતી ગયો છે અને આવતીકાલની હું ડ્યુ ડેટ સેટ કરું છું ગૂગલ ક્લાસરૂમમાં, તો એ લોકો બોલે છે કે આટલું જલ્દી અમે નથી લખી શકતા. આફ્ટર સેવરલ ડેઝ આઈ ગોટ કે એ લોકો રફ બુકમાં લખે છે અને પછી મજૂરી કરે છે ફેર બુકમાં લખવાની. તો ઇફ યુ આર ડુઈંગ ધીસ ધેન ડોન્ટ ડુ ધીસ પ્લીઝ. આ ક્લિયરલી મજૂરી છે, બરાબર. એ લોકો એવું બોલે છે કે અમને પરફેક્ટલી લખવાનો આદત છે, અહીંયા કેલ્ક્યુલેશન લખીએ તો થોડી કરેક્શન કરવા પડે છે, ઇચ્છક થાય આ તે, તો એ સારું ના લાગે. તો એ સારું લાગે એ આપણે નથી કરવાનું, આવડે એ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે, સારું લાગે એ ઇમ્પોર્ટન્ટ નથી. If you get the answer like this 0.1 meter, then it's also valid. Or here, if you get the answer 0.6 centimeter, then it's also correct.
Now question 3. Okay, here you are given three sides, measurement of length of three sides, and you need to find the area and perimeter. How to solve? 16 perimeter. Yes, 16 perimeter. Okay, firstly we will solve the perimeter. It's clearly A plus B plus C. Okay, jo surrounding hota hai, wo. ये ए है, ये बी है और ये सी है, तो ये क्या होगा, 3 + 6 + 7, तो 9 + 7 दैट इज 16 मीटर. नाउ यू फाइंड द एरिया. हाउ टू फाइंड द एरिया, व्हाट इज द फॉर्मूला, वी नीड टू अप्लाई द हेरोंस फॉर्मूला, राइट? एंड द हेरोंस फॉर्मूला इज लाइक पी पी माइनस ए पी माइनस बी एंड पी माइनस सी and the square root of this quantity. The area will be like this, where p is a plus b plus c divided by 2. हाँ, तुमने कदाच यहाँ p ना बदले s लखा वैल्यू हो ही सके, तो मैं कहीं पर तुम्हारी रीते रिफर कर ही सको छो. ओके, s लखा वैल्यू छे मैडम है. हाँ. ओके, सो लेट्स काउंट फर्स्ट s. A plus B plus C divided by 2. Here we have counted this A plus B plus C. So it's 8. But no need to write centimeter or meter or anything. Okay. And therefore the area is, don't forget to write the formula, 8 - a, 8 - b, and 8 - c. सिक्सटीन का क्या होता है, 4, और 5 का कुछ नहीं होता, तो 4√5. Now next, second one, a equals to 6 meter
b equals to 9 meter and c equals to 13 meter. Four root 35 area. Four root 35. Okay. Good. And the perimeter is 28, right? Yes. Everyone got the answer like this or not? Yes. Okay.
मैम हमारा एरिया का 31,031 એવો આવે છે રૂટમાં, અને કોઈ સાથે ડિવાઇડ નથી થતો, રાઈટ? હા, તો એનું સ્ક્વેર રૂટ કાઢી નાખો, શું થાય છે એ આન્સર તમારો. ये क्या मिलेगा? 62 मीटर सेंटीमीटर, और ये होगा 176.156, मीन्स की 16, राउंड ऑफ करते हैं तो वो ऐसा हो जाएगा. Okay, now next question. Find the area and perimeter of a right angled triangle if its base and hypotenuse are given. Question number कौन सा है? 4. 4 ही ना? या ऐसा 3, right? Now the first question is, base is 5 and hypotenuse is 13 meter. Okay, we know that in right angled triangle, this base is given 5 meter. This is B. This is height, okay? And hypotenuse is given 13. You need to find the area. Area, we know that area of the right angle triangle is 1/2 b into h. We need to find the h, right? How to find the h? How to find? Height is equal to 30. Height equals to 30, no. Height 12. Yes, height 12 આવશે. કઈ રીતે આવે પણ? A square plus B square is equal to C square. હા, what is this? એટલે ઓલું C square minus B square કરી એટલે 14 A square is equal to 144 એટલે 12. Yes, it's Pythagoras theorem. Right, by Pythagoras theorem we can say AB square plus BC square equals to AC square. Sorry, perimeter is equal to 30. Okay, yes.
equals to 144 and hence we got the height is 12 meter, right? And now you apply the formula area 1/2 BH, 1/2 into B into H. Okay, it's my mistake, 30 javes. Okay, yes. I was considering 13 into 12. Okay. So it's 30 meter square and perimeter equals to height plus base plus hypotenuse. क्योंकि यहाँ पे हमने ऐसे ये दिए हैं notations. Height is 12, base is 5, hypotenuse is 13. This will be 25 plus 5, that is 30 meter. Similarly, second. हो गया ये सबका, बाकी है तो बताओ. Okay, second base is 21 and hypotenuse is 0.29 meter. Area 210. Yes, 210. Height kya mila? Is perimeter 70. Is perimeter 70 mil raha hai? Oh, yeah, na. 70. Okay. Height kya mil raha hai? 20. ये 210 और ये 70. हाइट 8. 8 मिलीमीटर. perimeter. 40 perimeter. अच्छा. Sixty area. 60. Millimeter square. Sorry. B equals to 0.35 meter and hypotenuse is 37 centimeter. I'm writing the answers here for this.
216 perimeter, height 12. Twelve centimeter, right? Yes, and it 210 area. 210 centimeter square area. And a perimeter so 35 + 37. 84 centimeter. 35 + 37 + 12. 84 centimeter. अब नेक्स्ट है इसके वर्ड प्रॉब्लम्स, अब वो मैडम फिर आपको कराएंगे, इसके बाद जो मैडम को कराना है वो कराएंगे आपको नेक्स्ट सेशन में. तो आज का सेशन यहाँ तक रखते हैं एवरीवन. नाउ यू गिव योर अटेंडेंस इन द चैट बॉक्स. बट इन प्रॉपर मैनर. ओके ओके लेट मी डू माय बाय माय ओन हियर. Just a moment. Not getting the okay. छोड़ो चलो हो जाएगा. 12 ब्रिजेन ठीक है. ब्रिजेन लेट मी राइट हियर. जैनिल करण आप ऐसे लास्ट दो डिजिट है वो लिख दो ऐसे आपके जो लास्ट. ओके 00402 करण. You can leave guys, you can leave the meeting.